तो कैसा लगा आज डॉक्टर तोगड़िया जी का भाषण? डॉक्टर तोगड़िया जी हम सबके ऊर्जा के स्रोत हैं, प्रेरणा पुंज हैं और जो उन्होंने मुहिम हाथ में ली है तो स्वास्थ्य की मुहिम से हम डॉक्टर लोग जुड़े हैं उसमें और पूरे देश में अभी 10,000 से अधिक डॉक्टर इस कार्य को कर रहे हैं। स्वास्थ्य परीक्षण गाँव-गाँव, घरे-घरे, घर-घर जाकर करते हैं और सोसाइटी को स्वास्थ्य जो है वो मुफ्त में प्राइवेट की चिकित्सा उपलब्ध कराना, ये उसका ध्येय है। और इसी के साथ में जो जटिल ऑपरेशन है, कई बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स में सस्ती दरों पर कराना, कई बड़ी जांचें सस्ती दरों पर कराना, कोई भी समाज का व्यक्ति, अंतिम व्यक्ति भी बिना इलाज के ना रहे, उसको इलाज के लिए बड़ा खर्च देना पड़े, इसलिए उन्होंने इंडिया हेल्थ लाइन का जो है गठन किया और उसमें सभी डॉक्टर लोगों को और जो स्वयंसेवी व्यक्ति हैं, जो महीने में 2 संडे 3 से 4 घंटे उन लोगों को ट्रेनिंग करके और उसको जो है डॉक्टर तोगड़िया जी का इंडिया हेल्थ लाइन डॉक्टर्स को यूनाइट कर रहा है और भारत में समाज सेवा और जो स्वास्थ्य के रिलेटेड इश्यूज हैं उनमें सेवाएं दी जा रही हैं। आपका क्या बोलेंगे आप डॉक्टर? सर, इस देश के आखिरी व्यक्ति तक, गरीब से गरीब व्यक्ति तक हर तरह की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए जो तोगड़िया जी की मुहिम है, एडवोकेट्स की सुविधा हो, चाहे अनाज के लिए जो मुहिम दौड़ी है उसका संचार कदम मिलाकर चले। अनाज के लिए हुआ है, काफी काम हुआ है। डॉक्टर राकेश महिला स्थानीय स्तर पे डॉक्टर राकेश जी हैं स्थानीय स्तर पे। राकेश जी, इंडिया हेल्थ लाइन का क्या योगदान हो रहा है डॉक्टर तोगड़िया जी का प्रोजेक्ट? इंडिया हेल्थ लाइन एक तरह से आरोग्य की अमृत धारा, जो डॉक्टर साहब ने इसको नाम दिया है, ऐसा ही ये जमीनी स्तर पर भी ये चरितार्थ हो रहा है। हमने लगभग कम से कम 5,000 लोगों को डेंगू की महामारी के अंदर रक्तदान देकर हमारे हजारों युवा कार्यकर्ताओं ने आधी रात को भी जब जरूरत पड़ती है और विशेष रूप से इसके अंदर जब SDP जो सिंगल डोनर प्लेटलेट होता है, जिसमें प्लेटलेट की संख्या 5-6 हजार तक आ जाती है और मरीज के नाकों से खून बहने लग जाता है, उस समय आधी रात को जब प्लेटलेट की जरूरत पड़ती है और सेम ब्लड ग्रुप का आदमी चाहिए होता है तो आधी रात को जरूरत पड़ती है, जो हमारा कार्यकर्ता वहाँ जाता है, सिंगल डोनर प्लेटलेट उसको प्रोवाइड करवाता है, उसकी जान बचाता है। इसी तरह जब विशेषज्ञ चिकित्सकों की जरूरत पड़ती है, जो कि जिसकी संख्या हमारे राजस्थान में बहुत कम है दूसरे स्टेट की तुलना के अंदर, ऐसे विशेषज्ञ चिकित्सक और प्राइवेट अस्पताल जिनके अध्यक्ष राम गोयल जी हमारे स्टेज पे यहाँ विराजमान है, वो ऐसे डॉक्टर, चिकित्सक और बड़े बड़े हॉस्पिटल उनके प्राइवेट डॉक्टर से हम व्यक्तिगत रूप से संपर्क करते हैं। उन्हें प्रतिदिन एक चिकित्सक एक मरीज देखे, वो भी हमारी तरफ से भेजा हुआ, जो कि वाकई में गरीब हो, जिसे चिकित्सा की जरूरत है और जो वहन नहीं कर सकता अपने पैसों से, उसे हम ऐसे डॉक्टर्स के पास भेजते हैं। और अगर सर्जरी की जरूरत होती है ऐसे लोगों को तो उन्हें सर्जरी भी मुफ्त करवाई जाती है। इससे वो कर्जदार होने से बच जाता है एक पूरा परिवार। और जिस तरीके से किसान, जो कि वाकई में गरीबी हालत है, यहाँ कई जगह सूखों की हालत है, और जहाँ अगर एक घर में एक परिवार में एक आदमी भी अगर वो रोगी हो जाता है, अगर उसे कैंसर जैसी अगर गंभीर बीमारी हो जाता है, हृदयाघात हो जाता है, ऐसी स्थिति में उसका पूरा घर कर्ज से दब जाता है और किसान आत्महत्या कर लेता है। अब किसी किसान को आत्महत्या करने की जरूरत नहीं है बीमारी की वजह से, क्योंकि इंडिया हेल्थ लाइन उनके साथ है। आधी रात को उनके हर तरीके से, उनको रक्त चाहिए, उनको डॉक्टर चाहिए, उनको सर्जरी की आवश्यकता है, तो उनके लिए तैयार है। अब कोई भी किसान, कोई भी गरीब इस स्वास्थ्य की वजह से, स्वास्थ्य में पैसों की वजह से कर्जदार नहीं होगा और मृत्यु के आलिंगन नहीं करेगा। बहुत धन्यवाद आपका। जैसे कि इतना बताया डॉक्टर साहब ने कि इतना योगदान हो रहा है, रक्त का योगदान हो रहा है, आपका क्या विचार है इसमें डॉक्टर? तो इवेंट में क्यों आए आप? इवेंट में इस कार्यक्रम को देखने के लिए आए, प्रवीण भाई के देखने के लिए आए, और ये जो बहुत ही अच्छा प्रवीण भाई ने कार्यक्रम स्टार्ट किया हिंदू हेल्पलाइन, पूरे देश में हिंदू ही आगे इस कार्यक्रम को इन्होंने स्टार्ट किया है। हिंदू भाई बहुत लोगों को बीमारी होती है, किसान कर्ज से आत्महत्या जैसे घृणित कार्य करते हैं, उनकी सहायता करने के लिए हिंदुओं को आगे आना चाहिए। ये प्रवीण भाई तोगड़िया ने बहुत ही अच्छा कार्यक्रम स्टार्ट किया है और इसमें हम जोधपुर से सभी हिंदू और संगठन के सभी कार्यकर्ता पूरे तन मन और धन से पूरा सहयोग कर रहे हैं। इन्होंने स्टार्ट किया है एक मुट्ठी अनाज, उसमें हमने घर घर ये थैलियां बांटी है और आगे बांटना चाहते हैं, जिससे कि जो भाई भूखे सोते हैं
उनको सहायता मिल जाए। और डॉक्टरों की जो अपने कमला नगर के डॉक्टर राम गोयल साहब ने उन्होंने संकल्प किया है कि हर रोज एक गरीब हिंदू का मुफ्त इलाज करेंगे। तो इस तरह से अगर पूरे देश में 100 करोड़ हिंदू एक हो जाए तो हमेशा के लिए हिंदू ही आगे हो जाए। आप आज किस लिए आए हैं यहाँ पे? मेरा मुख्य उद्देश्य ये था कि जो गौ माता के प्रति दृष्टि जो है अभी बहुत खराब चल रही है। तो बीजेपी की सरकार बनने के बाद में किसानों की दशा बिल्कुल नहीं सुधरी, नहीं कोई गौ माता के बारे में। बिल्कुल किसान परिवार से हूँ। नहीं तो राम मंदिर के लिए कुछ हुआ, नहीं और एक तरफा हम सपोर्ट करते जा रहे हैं। अपना उद्देश्य क्या था और अपन किस दिशा में जा रहे हैं। नहीं तो गायों के लिए कोई कानून बना, नहीं राम के लिए कोई सुनवाई हो रही है, नहीं किसानों की कोई कर्ज माफी हो रही है। सरकार को भी पुनर्विचार करना पड़ेगा। हमारे पास कोई दूसरा विकल्प है नहीं, करना है तो इसी सरकार को करना है, यही बस। तो किसानों का, राम मंदिर का और जो हिंदुओं का गौ माता का कानून है संसद वो बनाए, इसलिए आप आए हैं। आप किस लिए आए हैं यहाँ पे? सर एक विष्णु कम्युनिटी से विष्णु हूँ मैं, मेरा नाम बिश्नोई कम्युनिटी से हैं आप? हाँ सर मैं विष्णु हूँ। सबसे पहले गौ माता की रक्षा होनी चाहिए और जीव जंतु को नहीं मारना चाहिए। जो हमारे हिरण शिकार प्रकरण भी चला था, अभी सलमान खान को भी जेल भेजा थे, इसलिए हत्या रुकनी आपको चाहिए। खुशी है कि जेल गया, हमें बहुत बहुत खुशी है, लेकिन आज बेल नहीं होती तो और ज्यादा खुशी होती। कम से कम मंडे तक वो जेल में रहते तो हमें बहुत खुशी होती। तो जैसे कि समाज से गौ हत्या पे बैन लगाया जाए, जीव जंतुओं पे अत्याचार ना हो, इसलिए आप आए हैं। चेतन राम जी हैं हमारे साथ, पाकिस्तान हिंदू जो बाहर से आए थे उनके लीडर, ग्रुप लीडर। चेतन राम जी, कैसा लग रहा है आपको सरकार के काम? ठीक है सर, मुझे अच्छा लग रहा है। हम देखकर प्रोग्राम देखकर आए हैं। क्या जो हमारे हिंदू प्रोग्राम है, हमें हिंदू परिषद के प्रोग्राम है, हिंदू का परिषद का ही सहयोग है हमारे को। हम इस प्रोग्राम में इसके लिए आए हैं कि भाई हम जाएंगे तो हमारा प्रोग्राम ठीक है और हिंदुओं के लिए अच्छा ही हो रहा है। धन्यवाद। अच्छा काम हो रहा है हिंदुओं के लिए। और सरकार की तरफ से रेफ्यूजीज के लिए जो पाक से आए हैं, जैसे चेतन राम जी का कहना है। चेतन राम जी, मैं आपसे एक मिनट, आप किस लिए आए हैं? भाषण सुनने आए हैं, क्योंकि ये भाषण देते हैं मतलब नई ऊर्जा संचार होता है। ये कहते हैं कि बेहोश आदमी को भी होश आ जाता है इनके भाषण से, इतना ऊर्जावान इनका भाषण रहता है। तो ऊर्जावान भाषण सुनने हैं डॉक्टर तोगड़िया जी का। आप किस लिए आए हैं यहाँ पे? मैं हरिप्रकाश सोलंकी श्री हरिकृष्ण गौशाला से पधारा हूँ। मैं सोचता हूँ कि भाई गौ रक्षा के लिए इसको राष्ट्रीय। हरिप्रकाश सोलंकी जी हैं, गौशाला चलाते हैं। गौ हत्या पर राष्ट्रीय बैन बने। ठीक है सर, आप आए हैं, हो गया।